क्या आपका बच्चा रात भर खांसी से परेशान रहता है? क्या आपके बच्चे को बार बार सांस का उठाव या वीजिंग होती है? फरवरी से अप्रैल तक का स्प्रिंग सीजन एस्मेटिक बच्चों के लिए सबसे ज्यादा रिस्की होता है, जहां एलर्जी और ब्रीदिंग इश्यूज अचानक बढ़ जाते हैं। प्राइम हॉस्पिटल में उपलब्ध हैं पीडियाट्रिक एस्मा और एलर्जी स्पेशलिस्ट डॉक्टर आशीष बड़ाया, जो बच्चों के एलर्जी और एस्मा के ट्रीटमेंट में ट्रेंड है। यहाँ किया जाता है एडवांस FOT तकनीक से बच्चों का लंग फंक्शन टेस्ट, जिससे पता चलता है कि आपके बच्चे का अस्थमा कितना कंट्रोल में है। अगर आपका बच्चा अस्थमैटिक है या बार बार खांसी या सांस का उठाव होता है, तो इसे इग्नोर मत कीजिए। आज ही प्राइम हॉस्पिटल में कंसल्ट करें और अपने बच्चे को दीजिए इजी ब्रीथिंग की लाइफ।